जी दोस्तों, ये हमारे पास टोयोटा की गाड़ी आई है VVTi। ठीक है, इसका स्टीयरिंग में आवाज़ आ रहा था, तो जब मैंने देखा तो ये देखें, ये स्टीयरिंग पंप लगा हुआ है, इसमें ऑयल नहीं है। ठीक है, इसको मैं बता देता हूँ इधर ऑयल कितना होना चाहिए। देखें, जब गाड़ी आपकी चल के आएगी, ठीक है, हार्ट पे होगी, गर्म होगी तो इधर इधर तक होना चाहिए, और दूसरी साइड पे घुमा लेते हैं। और जब आपकी गाड़ी, ठीक है, ठंडी होगी, कूल होगी, सुबह सुबह के टाइम आप चेक करेंगे तो इतना होना चाहिए। ठीक है, ठंडी होगी तो इतना होना चाहिए, और सुबह सुबह के टाइम आप चेक करेंगे तो ठीक है, इतना होना चाहिए। और अगर गर्म का आप चेक करते हैं तो फिर इतना होना चाहिए, इधर तक। ठीक है, और इसमें ऑयल बिल्कुल भी नहीं लग रहा, ये देखें, ऑयल नहीं लग रहा इसमें। अभी स्टीयरिंग ऑयल कम है, अभी स्टीयरिंग ऑयल डाल देंगे दोस्तों, तो ये जो कि स्टीयरिंग ऑयल में जो कि पावर स्टीयरिंग का मसला आ रहा है, ठीक है, और यह मसला हल हो जाएगा। ठीक है, यकीनन आपको मेरी बात की समझ आ गई होगी।